Get out, Mika! ये समस्या आ रही है यहाँ से जो एक 1.5 2 किलोमीटर जो ये हैंड पंप है, यहाँ से पानी भर के लाना पड़ता है। ये आपके स्कूल का जो हेड पंप है वो कब से खराब है? ये स्कूल का हैंड पंप वैसे तो 1.5 2 महीने हो गए इसको खराब हुए। जलदायवा की ठीक नहीं करवाया गया। जल्दी विभाग को लिख के दे रखा है, वो कहते हैं कराएंगे कराएंगे कराएंगे, लेकिन अभी तक तो कोई सुनवाई नहीं हो रही। ये 11-6 हजार ग्राम की बस्ती है जिसमें पानी को नहीं और डना डोर तो नारा शहर में नारा था 2 टैंकर सु कहीं पार नहीं पड़े और कोई बारिश को आओ तो हमने कहाँ पाओ डना डोरा ने कहाँ पाओ। अब 400-500 रुपये में एक टैंकर आओ थे तो कम। हाँ 500 में 400 में 500 ले से 12 का टैंकर आ रहा। अब वहाँ कहाँ पाओ 5 ट्यूबवेल से जम पानी को 6-7 हेड पंप से जम पानी को सूख रहा है। तो हालत खराब है मतलब गाँव अब सभी खाई को हालत खराब है। तो कितने टैंकर बढ़ना चाहिए वैसे? 500 कम से कम 5 टैंकर तो वो जरूरी है। हाँ क्या समस्या है गाँव में? पानी को ना साफ पानी बना बहुत परेशान पड़े तो लोग बाग बहुत थरफट रहा पानी को ना मटके लिया फिर जल गए जटी जाओ जटी 2 टैंकर आओ तो खाए वही नरियो मांग डंडन पावांग ना वहाँ कोई बाबू पानी भरा काई भरा। आपको एक घर में कितना पानी मिल रहा है अभी? अपना घर में 2 मटकी पड़ता है, 2 मटकी से कहीं काम चालो को मैं ना वहाँ पिया वन डंडन पावा काई करा पानी न मिल रहा तो कोई पावना आ जाओ तो गणी परेशान आज बार बिया सब जैसे पानी को मांग कटाई ना बाबा नहीं सही रहा मैं आधी बार आई तो मैं डंडा डोर भी सही थरफट रहा तो मैं पानी को अंत ट्यूबवेल आमा ना कोई ये पामा खाए भी एक बेड़ो पानी पर लास्ट का मैं तो किसी भी तो पानी को